हेलो, थैंक यू वेरी मच। माय नेम इज़ भूषण बेंद्रे। लास्ट तकरीबन 4 साल से मैं मेरी नोज़ के लिए तकलीफ़ फेस कर रहा था। जैसे मेरा नेसल सेप्टम डेविएटेड था और मुझे बहुत सारा साइनस इशू था। डॉक्टर के पास आके विकास अग्रवाल सर के पास आके मैंने मेरा सर्जरी किया है नाक का। और जब से मेरा सर्जरी हो गया है, मुझे अराउंड 3 हफ्ते हो चुके हैं मेरी सर्जरी होके। और 3 हफ्तों के बाद इतना बेटर फील कर रहा हूँ। मेरा ब्रीथिंग का जो इशू था, ब्रीथिंग का इशू कम्प्लीटली रिजॉल्व हो चुका है। मुझे ब्रीथिंग के लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही थी। मैं लिटरली मेरा नाक चौकअप हो जाता था और मुंह से ब्रीथ करना पड़ता था। अभी वो सारी तकलीफ़ें दूर हो चुकी है। मेरा फेस पे बहुत ज़्यादा ब्लैक सर्कल्स थे, ब्लैक डार्क्स थे बहुत सारे। आई डोंट नो वो ऑपरेशन की वजह से ही रिजॉल्व हुआ है, बट मेरा ख्याल है कि 100% वो ऑपरेशन होने के जैसे नेक्स्ट दिन मेरा चेहरा दिखा है, वो मेरे सारे मार्क्स चले गए थे। मेरा चेहरा पहले से ज़्यादा बेटर लगने लगा था। डॉक्टर से जब भी मैंने बात की, तभी डॉक्टर ने मुझे बताया था कि ऑक्सीजन सप्लाई पहले आपके शरीर में बहुत कम जा रहा था, क्योंकि मेरा नाक एक साइड से पूरा बंद था और एक साइड से मैं सिर्फ सांस ले पा रहा था। और वो क्लियर होने के बाद अभी मुझे इतना बेटर फील हो रहा है। आई एम रियली एंजॉय। स्नोरिंग। स्नोरिंग बिल्कुल बंद हो गया। मेरा नाक ऑपरेशन होने के एक दिन पहले मुझे इतना ज़्यादा स्नोरिंग हुआ करता था। ऑपरेशन होते ही सेकंड डे से मेरा स्नोरिंग कम्प्लीटली बंद हो चुका है। अभी लास्ट 3 हफ्ते से मैं एवरीडे मेरे फैमिली को पूछता हूँ कि आज रात मैंने स्नोर किया था क्या, तो एवरीडे मुझे यही फीडबैक मिलता है कि मेरा 1 मिनट के लिए भी स्नोर नहीं होता है। आई एम वेरी हैप्पी कि मैं यहाँ पर आके और राइट टाइम पे मैंने डिसीजन लिया। सर के पास आके मैंने ऑपरेशन टाइम पे कर लिया। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर।